हेलो दोस्तों, उम्मीद करते हैं दोस्तों कि मस्त होंगे। तो दोस्तों, एक बार फिर से केयरफुल सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है, जिसमें कि दोस्तों आज हम लोग देखेंगे कि हमारी वॉशिंग मशीन धड़-धड़ की आवाज़ कर रही है और जिसमें कि हमारा थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा डालने पे हमारी वॉशिंग मशीन नहीं काम कर रही है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, यही वॉशिंग मशीन है जिसको कि हमने चालू कर दिया है। और दोस्तों इसको पल्सीटर हम लोग हाथ से पकड़ लेते हैं कि कैसे हमारी धड़-धड़ की आवाज़ कर रही है। तो देख सकते हैं दोस्तों, आपकी आवाज़ आपको सुनाई दे रहा होगा, यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों धड़-धड़ की आवाज़ दे रही है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ एक एक स्टेप करके आपको बताएंगे कि धड़-धड़ की आवाज़ दोस्तों आप कैसे ख़त्म कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप 15 मिनट का वीडियो अगर पूरा वॉच करते हैं तो आपको स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाएगा कि हमको कैसे इस वॉशिंग मशीन को रिपेयर करना है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही हमारे वीडियो में बने रहें। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, इसको करने के लिए सबसे पहले हम इस पल्सेटर को खोलेंगे और दोस्तों पल्सेटर खोलने के बाद में इसको हम लोग पल्सेटर को बाहर की साइड में निकाल लेंगे। अक्सर दोस्तों क्या होता है, कुछ पुराने मशीनें हो जाने के बाद में इसके वॉश से आवाज़ आने लगता है धड़-धड़ धड़ करके, तो जिसमें कि दोस्तों हम लोगों को इसको रिपेयर करना पड़ता है। तो आज इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में मुकम्मल तरीके से हम लोग बताएंगे कि इसको हम लोग कैसे रिपेयर करें। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग पल्सीटर तो निकाल लिए हैं, उसके बाद में फिर से वॉश को चालू करेंगे और प्लेयर की मदद से हम लोग इसको फिर से पकड़ेंगे और देखेंगे कि फिर से कहीं धड़-धड़ की आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने प्लेयर की मदद से पकड़ा है लेकिन फिर भी धड़-धड़ की आवाज़ आ रही है। तो इसका मतलब हुआ दोस्तों कि हमारा पल्सेटर का दाता ख़राब नहीं है। पल्सेटर में दाता होता है तो उसमें पल्सेटर का दाता ख़राब नहीं है और दोस्तों हमारा गियर बॉक्स लग रहा है कि ख़राब है। तो दोस्तों गियर बॉक्स को देखने के लिए सबसे पहले हम लोग जो पीछे का पैनल आप देख रहे हैं, सबसे पहले इसको हम लोग खोल लेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों इसका मॉडल नंबर दिया हुआ है P7251N1F दिया हुआ है। तो इसका मॉडल नंबर है दोस्तों। तो इसको हम लोगों को खोल के बाहर की साइड में निकाल लेना है। चलिए दोस्तों हम आपको दिखा देते हैं कि इसमें गियर बॉक्स कहाँ पे लगा हुआ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो दोस्तों आप यहाँ पे दिखा देते हैं आपको। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे गियर बॉक्स यहाँ पे दिया हुआ है। ये जो आपको सामने पीला कलर का जो दिखाई दे रहा है वाला, वो दोस्तों हमारा गियर बॉक्स है और यही गियर बॉक्स हमारा देख सकते हैं दोस्तों पानी चू के ये ख़राब हो गया है। तो जिसको आज हम लोग इस गियर बॉक्स को भी चेंज करेंगे और देखेंगे कि ये क्यों ख़राब हुआ है। तो दोस्तों उसको चेक करने के लिए आपको यहाँ पे जितने भी स्क्रू दिखाई दे रहे हैं इस साइड में और यहाँ पर भी और यहाँ पर और यहाँ पर भी, इन सारे स्क्रूओं को हम लोगों को खोल लेना है। तो चलिए दोस्तों हम लोग इसको फटाफट खोल लेते हैं और खोलने के बाद में हम आपको दिखाते हैं गियर बॉक्स कि क्यों ख़राब हुआ है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, हमने खोल के इसको यहाँ से सारा स्क्रू खोल के हमने निकाल लिया है यहाँ से। और यहाँ से हम लोग वायरिंग को थोड़ा साइड कर देते हैं और वायरिंग को साइड करने के बाद में हम आपको गियर बॉक्स दिखा देते हैं कि कैसे ख़राब हुआ है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं गियर बॉक्स यहाँ पे देख ही सकते हैं जैसे धचक मचक कर रहा है। ये देख सकते हैं दोस्तों धचक मचक कर रहा है ट्रैक्टर की टाली के जैसा, देख सकते हैं धक्का धक्का कर रहा है। तो इसी की वजह से दोस्तों अंदर का बूश कट के नीचे में पूरा ड्रेन लीवर पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, देख सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग को गियर बॉक्स खोलने के लिए यहाँ पे सारे स्क्रूओं को खोल लेना है। तो दोस्तों हम लोग सारे स्क्रू को तब तक से खोल रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों
हमारा गियर बॉक्स लीकेज हो के यहाँ पे आपको साइड में कितना देख सकते हैं, सब पानी पानी आपको दिखाई दे रहा होगा। पानी का सब छीटा उटा पड़ा हुआ है। तो इन्हीं के कारण दोस्तों हमारा एक गियर बॉक्स पूरा एकदम ख़राब हो चुका है। और जिसके कारण दोस्तों हम लोग यहाँ पे इन गियर बॉक्स को खोल करके फिर दूसरे गियर बॉक्स को कसेंगे। तो दोस्तों किसी में गियर बॉक्स में 6 होता है स्क्रू, किसी में 8 होता है। तो इसमें दोस्तों 6 स्क्रू दिया गया है। तो इन 6 स्क्रू को हम लोगों को बाहर निकाल लेना है और बाहर निकालने के बाद में गियर बॉक्स को फिर बाहर निकालेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हम इस गियर बॉक्स को खोल रहे हैं अच्छे तरीके से। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने गियर बॉक्स को अब लास्ट में खोल ही लिया है। और दोस्तों गियर बॉक्स खोलने के बाद थोड़ा सा बल लगा के हम लोग खींचेंगे। थोड़ा सा ज़ोर से खींचना पड़ता है, देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे ज़ोर से खींचने के बाद में यहाँ गियर बॉक्स आ गया इधर बाहर की साइड में। और देख सकते हैं दोस्तों इसको नचाने के बाद में एकदम फ्री नाच रहा है, कोई इस पर लग रहा है कोई बल ही नहीं है। तो दोस्तों इसके कारण हमारा एक गियर बॉक्स पानी की वजह से ज़्यादातर ख़राब हो चुका है। ये वाला दाता तो इसका पल्सीटर का ठीक है और इस गियर बॉक्स का भी। तो दोस्तों हम लोग इसकी जगह पे नया वाला गियर बॉक्स अब लगाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारे हाथ में तो यही हम लोगों के पास में गियर बॉक्स है, जो कि हम लोगों को इसी गियर बॉक्स को अब इसमें फिट करना है। जो दोस्तों हमारा गियर बॉक्स ख़राब हो गया था उसको हम लोग निकाल दिए हैं, अभी नया वाला गियर बॉक्स है। तो इसको फिट करने के लिए जिस प्रकार से जहाँ पे स्क्रू का साइज है उसको लगा करके दबाएंगे। अगर नहीं जा रहा है तो थोड़ा सा ठोक करके इसको हम लोग अंदर कर लेंगे। थोड़ा सा दोस्तों ये टाइट जाता है क्योंकि इसमें रबड़ का सील होता है, वहाँ पे पानी की लीकेज ना हो दोस्तों, इसलिए टाइट जाता है। इसको लगा करके हम लोग फटाफट सभी स्क्रूओं को टाइट कर लेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमने सारे स्क्रूओं को फास्ट कर लिए हैं। दोस्तों सब स्क्रूओं को हम लोगों को अच्छी तरीके से टाइट कर लेना है। अब आप देख सकते हैं थोड़ा सा जो थोड़ा मोड़ा गंदगी है, तो दोस्तों इसको जितना हम लोग साफ़ कर सकते हैं इसको हम लोग उतना साफ़ कर लेंगे। क्योंकि जो भी गियर बॉक्स ख़राब होने की वजह से जो छीटा पड़ा था पानी का और उसके साथ में जो गंदगी का, उसकी वजह से दोस्तों छीटा पड़ा था, तो हम लोग कुछ साफ़ कर लिए हैं। अब देख सकते हैं गियर बॉक्स हमारा पूरा मुकम्मल तरीके से चेंज हो चुका है यहाँ पे। अब इसको दोस्तों यहाँ पे जो भी सारे स्क्रू पे हम लोग यहाँ से जो भी स्क्रू हमने खोला था, इन सभी स्क्रूओं को चपका करके अच्छे तरीके से कस लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि हम इसको कस रहे हैं। इन सभी स्क्रूओं को हम लोगों को अच्छे तरीके से कस लेना है, थोड़ा दोस्तों इसको टाइट कस लेना है। और हम लोग जो जो खोले थे, जैसे कि स्पिन टब खोले थे हम लोग, और ड्रेन का लीवर निकाले थे, स्पिन का वायर निकाल दिए थे हम लोग, सब निकाल दिए थे। उन सभी को हम लोगों को फिर से एक बार लगा लेना है। चलिए दोस्तों हम आपको कस के दिखाएंगे कि इसकी स्पिन का टब कैसे टाइट करें और इसका स्पिन का ब्रेक वायर कैसे लगाएं, ड्रेन लीवर भी लगा लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो कृपया हमारे कमेंट सेक्शन में कुछ लिख सकते हैं, या फिर दोस्तों आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा हो इन सभी चीज़ों के बारे में, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, जिसका कि हम कुछ जवाब ज़रूर दूंगा। हम कोशिश करूंगा कि जवाब आपको अच्छे तरीके से मिल जाए। तो आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हमने ये जो हमारा स्पिन का है, तो इससे पहले हम लोग दोस्तों स्पिन का टब हमारे एक साथी डाल रहे हैं, तब तक से हम दोस्तों वॉश का बेल्ट लगा लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो हम लोग गियर बॉक्स लगाया था और मोटर से जो अटैच होता है, तो बेल्ट और पुल्ली के सहारे चलता है।
तो जिसके कारण कि हम लोग इसका बेल्ट लगा लेते हैं। तो दोस्तों बेल्ट लगाने के लिए सबसे पहले हम लोग मोटर पे चढ़ा लेंगे। मोटर पे चढ़ाने के बाद में हम लोग गियर बॉक्स की पुल्ली पे चढ़ा करके धीरे धीरे घुमा देंगे तो बेल्ट हमारा अच्छी तरीके से लग जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारा बेल्ट अच्छे तरीके से लग गया है। अब दोस्तों बढ़ते हैं स्पिन की तरफ में। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ से हमारा स्पिन का टब एक साथी डाल दिए हैं। तो उसको डालने के लिए सबसे पहले हम लोग इस बोल्ट को निकालेंगे और उसका लेवल देखेंगे कि वहाँ पे जो कट मार्क एक स्पिन में होता है तो उसको घुमा करके देखेंगे। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे कट मार्क हमारा आ गया है छेद होल के अंदर। फिर हम लोग इसका जो बोल्ट होता है इसको अच्छे तरीके से टाइट कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमने यहाँ से इसको टाइट कर लिया है। अच्छे तरीके से दोस्तों इसको टाइट कर लें क्योंकि बहुत स्पीड में नाचता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों हमने इसको टाइट कर लिया है। और उसके बाद मेरा हमारा ब्रेक वायर, दोस्तों हम लोग को ब्रेक वायर भी इसमें एक ही बार में ऐड कर लेना है। जहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है यहीं पे हमारा ब्रेक वायर लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले इसमें हम लोग ब्रेक की पत्ती लगा करके और उसको थोड़ा सा नीचे की साइड में दबा के हम लोग इस ब्रेक वायर को अच्छे तरीके से लगा लेंगे। देख सकते हैं दोस्तों हमारा ब्रेक वायर भी अब लग चुका है। और उसके बाद में दोस्तों अक्सर भूल जाने वाला चीज़ ड्रेन होता है, जिसमें कि हम लोग अब ड्रेन को भी अच्छे तरीके से लगा लेंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों हमने ड्रेन को भी अच्छे तरीके से लगा लिया। अब दोस्तों इस वॉशिंग मशीन का हम लोगों का काम पूरा फाइनल हो चुका है। और दोस्तों इसमें हम आपको डायरेक्टली कपड़ा धो के दिखाएंगे। अब इसमें कपड़ा धोने के बाद में किसी भी प्रकार से आवाज़ नहीं रहेगा और किसी भी प्रकार की धचक मचक चाहे धड़धड़ धड़धड़ का आवाज़ अब नहीं करेगा, जिसके कारण दोस्तों हम आपको इसमें लाइव कपड़ा धो के दिखाएंगे। तो अब देख सकते हैं हमारा गियर बॉक्स भी अब अच्छी तरीके से हो गया है। अब इसमें हम लोग फटाफट पल्सीटर को कस लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे पल्सीटर को हम लोग कस ले रहे हैं। ये देखिए दोस्तों हमारा पल्सीटर भी अब ओके हो गया है। अब हमने पूरी मशीन को फुल एंड फाइनल कर दिया है। अब इसमें दोस्तों केवल हम लोगों को लाइन दे करके अब इसमें कपड़ा धोना बाकी है। तो आप देख सकते हैं एक बड़ा सा चद्दर है जिसको हम लोग वॉशिंग मशीन में डाल दिए हैं। और उसमें डालने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा का पूरा बड़ा चद्दर है। इसमें अभी पानी बहुत कम है तो इसमें और पानी डालेंगे। दोस्तों वॉशिंग मशीन गियर बॉक्स ख़राब होने का सबसे मेन कारण कम पानी और ज़्यादा कपड़ा होता है। तो कृपया दोस्तों आप कभी भी कम पानी डालकर कपड़े को ज़्यादा न डालें। अब देख सकते हैं हमने कस्टमर से और पानी डलवा रहा है क्योंकि वो बोल रहे थे कि हम लोग इतने ही पानी पे धोते हैं। तो हमने कहा कि नहीं इसमें और पानी डालिए तब जाके कपड़ा सही से धुलेगा और सही तरीके से आपका गियर बॉक्स चलेगा। तो देख सकते हैं अब जाके पानी हमारा सही हुआ है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे वीडियो को लाइक करिए। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो में या किसी भी प्रकार का हमारे किसी भी प्रकार का वीडियो में अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो या किसी भी प्रकार की खामियां रह जा रही हो तो कृपया दोस्तों आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि हम कहाँ गलती करते हैं और किस प्रकार से हम आपको समझा नहीं पाते। तो दोस्तों हम कोशिश करते हैं कि एक एक स्टेप समझाएं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो से कुछ सीख मिला होगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।